साथियों, ये प्रोटेस्ट हमारा जब तक जारी रहेगा, जब तक कोई संदेश सही से नहीं आता, तो ताकत बचा कर रखें और अपने अपनी बात रखें। ये युवाओं का एक प्रतिरोध है। वो प्रतिरोध उस समय है जब तमाम की तमाम राजनीतिक पार्टियां चुप्पी से लिए हैं। वो तमाम पार्टियां जिनको हम वोट देते थे, जिनसे हम बात उम्मीद करते थे कि वो केरला के लोगों के साथ में खड़ी होंगी, लेकिन शायद उन्होंने मान लिया है कि केरला हिंदुस्तान का हिस्सा नहीं है। हम तमाम लोगों के पास कुछ खबरें हैं, कुछ खबरें नहीं हैं, लेकिन वो तमाम लोग जो केरला के रहने वाले हैं, आज यहाँ इस प्रदर्शन में हैं, वो इस बात का इत्मीनान रखें कि हमारे जैसे तमाम इंसाफ पसंद लोग आपके साथ हैं और आपकी आवाज को उतनी ही मजबूती और उतनी ही ताकत से उठाएंगे जितनी ताकत से आप उठाते हैं। आप लोग बिल्कुल ये महसूस नहीं करें कि आपकी परेशानी में, आपके दुख में आप अकेले हैं। वो तमाम लोग जो सिर्फ एक रात में हम लोगों ने 11 बजे कॉल दी और इतने सारे लोग आकर इकट्ठा हुए हैं, वो आपके साथ सॉलिडरिटी दिखाने के लिए इकट्ठा हुए हैं कि सरकारें चाहे जो कुछ करती रहें, इंसानियत अभी जिंदा है। बहुत बहुत शुक्रिया साथी वसीम आपका। साथियों, मोदी जी को अगर लगता है कि उनके दोस्त विजय माल्या, नीरव मोदी, ललित मोदी और न जाने कौन कौन से मोदी इस देश के लाखों करोड़ों रुपया लेके फरार हो जाएंगे और हमारे देश में अपना आपदा आएगा और तबाही आएगा और उस पर खामोश रहेंगे, तो उन्हें खामोश हम नहीं रहने देंगे। इस देश से 120 करोड़ 120 करोड़ पीपल विल यूनाइट टुगेदर टू रेज एन स्टैंड फॉर द पीपल ऑफ केरला। साथियों, Kerala is one of the most literate state of this in India, which had provided intellectual capital to India. We will unite and fight for the right of Kerala people. साथियों, इस प्रोटेस्ट को, इस विरोध प्रदर्शन को आगे बढ़ाते हुए KYS के साथ ही रोहित को बुलाना चाहेंगे कि आए और अपनी बात रखें। रोहित। इंकुलाब जिंदाबाद, इंकुलाब जिंदाबाद, अंबारिको विजय मल्लिक फंड ഉണ്ട്, വിജയ മല്ലിക്ക് ഫണ്ട് ഉണ്ട്, കേരളത്തിന് ഫണ്ടില്ല, കേരളത്തിന് ഫണ്ടില്ല, നരേന്ദ്ര മോദി പോപ്പുറത്ത്, നരേന്ദ്ര മോദി പോപ്പുറത്ത്। साथियों, हम सब जानते हैं कि ये दुख की घड़ी है और हम यहाँ पर इकट्ठा भी इसलिए हुए हैं कि हम नरेंद्र मोदी को बता सके कि साहब, आप जो 9-9 हजार करोड़ का मूर्ति बना रहे हैं ना, कभी चीन से बनाते हैं, कभी कहीं से बनाते हैं, लेकिन जब देश में आपदा आती है तो आप अपने हाथ खड़े कर लेते हैं। यहाँ पर हम जो खड़े हैं, हम नरेंद्र मोदी के आंख में आंख मिला के कहना चाहते हैं कि साहब, आपको गद्दी पे